रिलैक्स, करवट ले लो, इस तरफ कॉर्नर होके सोना है, करवट लेके सोना है, इस तरफ नहीं। अच्छा और पकड़ो ऐसे, इसको पकड़ो और आगे आ जाओ, और आगे चलो, पैर सीधा, नीचे का पैर स्ट्रेट, नीचे का पैर सीधा रखो, पूरा सीधा रखो, ठीक है। उल्टा हो, इस तरफ सर करो, फिर इस तरफ छोड़ना, और कॉर्नर आ जाओ, और आगे आ जाओ, और आ जाओ, और आ जाओ, बॉडी रिलैक्स, ठीक है। पैर स्ट्रेट, नजदीक आ जाओ, ढीला पैर ढीला ढीला, इस पैर का रिलैक्स।